हेलो एंड वेलकम गाइस, वेलकम बैक टू माय अनदर वीडियो। गाइस, अगर आपके छोटे बच्चे को खांसी आ रही है, उसका कफ नहीं निकल पा रहा, उसका कफ जाम हो गया सीने में, तो उसको दूर करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसका नाम है दोस्तों एस्कोरिल एलएस ड्रॉप। गाइस, इसमें आपको लिवोसल्बुटामॉल सल्फेट, एम्ब्रोक्सोल हाइड्रोक्लोराइड एंड गुआइफेंसिन ओरल ड्रॉप देखने को मिल जाता है। गाइस, इसके प्राइस के बारे में बात करें तो ये आपको 78 रुपए का देखने को मिल जाता है। गाइस, इस सिरप का उपयोग बच्चों की किसी भी प्रकार की खांसी को दूर करने के लिए किया जाता है। ऐसे ही और इन्फॉर्मेटिव वीडियो जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।